आप देख सकते हैं 300 से ऊपर वोल्टेज चलेंगे लेकिन आउटपुट पे ये वोल्टेज नहीं दे रहा। जैसे ही आप देखेंगे कि वोल्टेज जो है तकरीबन यहाँ पे आप देखिएगा कि 265 के आसपास 260 के आसपास आएंगे तो ये ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों ये हाई वोल्टेज पे बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। अभी मैं दोबारा से आपको जो है इसको जो चेक करा देता हूँ, लो वोल्टेज पे रख के लो वोल्टेज पे दोबारा ले जाते हैं इसको। जैसा कि भी आप देख सकते हैं यहाँ पे जो 195 वोल्ट पे आया तो ये ऑन हो चुका है तकरीबन 196 वोल्ट पे, और 190 वोल्ट पे जब जाएगा तो ये बंद हो जाएगा। तो ये बिल्कुल ठीक काम कर रहा है, इसकी सेटिंग बिल्कुल एक्यूरेट होती है। बाकी जिस हिसाब से हमने इसकी सेटिंग की उस तरीके से बिल्कुल ठीक काम करता है। आपको इस बात का पता था या नहीं पता था? बाकी ये 1 साल की पहले की वीडियो है, 1 साल पहले मैंने इसकी टेस्टिंग की थी। तो अगर आपको ये पता था तो कमेंट सेक्शन में यस लाजमी लिख के जाइएगा। बाकी मजीद टेक्निकल वीडियोस के लिए मेरे चैनल को फॉलो कर लीजिएगा और यूट्यूब का भी विजिट कर लीजिएगा। लिंक आपको आईडी में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके सब्सक्राइब करके एक आधी वीडियो देख लीजिए।